सब एक्सपायर हो गए, सब एक्सपायर। फेस दिखाना बंदे का। सब कुछ चेक करो, सब कुछ चेक करो यार। आप लोग प्लीज आप लोग आगे नहीं। आप प्लीज भाईजान अल्लाह कर की कसम बोल दे। हाथ शायद लगाओ ना केड़े रीत रहियो कोई ना खड़ी है मां आई। ठीक है बंद कर, थोड़ी थोड़ी देर बाद स्टार्ट कर लेना। ये देखें, इस गाड़ी में पूरी फैमिली डेथ हो गई है। नहीं नहीं बच्चे ले गए नहीं आए भाई। 4 पिछली सीट पे बच्चे दरवाजा पर नहीं वालदा और बेटा सुनो देखो यहां पे चलते जाएं जी, रास्ता कोई नहीं जाते लोग चलते जाएं। जाते जाएं उस साइड का दरवाजा खुला नहीं। हाँ यो खोला हुआ था के वो घर वाले ना को राब्ता शाब्ता हुए ना फिर भेजना। 483 ये गाड़ी नंबर है जी 483। इसमें पूरी फैमिली डेथ हो गई है, देख सकते हैं। और इस गाड़ी में हम लोगों ने लोगों को जगाया इसलिए बाकी लोग सेफ हैं। ये हमारी गाड़ी है 2445, देख सकते हैं ये हालात हैं। इतनी स्नो है, ये गाड़ी की छत है, कोई सामान कुछ भी नहीं है, खाली छत है और ये इतनी स्नो है इधर। आदमी लोगों की जान है। वीडियो बनाओगे